टेक एंड ऑटो ज्ञान में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अभी ठंड का मौसम चल रहा है और आप सभी एक चीज़ से परेशान होते होंगे और वो चीज़ सभी के साथ कॉमन होती होगी अभी के टाइम में। वो है सुबह के टाइम बाइक का ना स्टार्ट होना या फिर चौक में स्टार्ट होना। तो दोस्तों, आप इस चीज़ को लेकर बहुत परेशान रहते होंगे कि पता नहीं बाइक में क्या हो गई, बाइक स्टार्ट क्यों नहीं होती है, चौक क्यों लगाना पड़ता है, कहीं बाइक में कोई इंजन में कोई ख़राबी तो नहीं आ गई। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बाइक का चौक में स्टार्ट होना ये कोई ख़राब बात नहीं है, ये एक अच्छी बात है। और इससे आप बहुत ही सिंपल तरीके से जान सकते हैं कि आपकी बाइक का जो माइलेज है वो बहुत ही अच्छा है। क्योंकि जिस बाइक में पेट्रोल ज़्यादा खुला होता है, जिस बाइक में कार्बोरेटर में फ्यूल मिक्सर जो स्क्रू है वो ज़्यादा खुला होता है, उसी बाइक में दोस्तों चौक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो बिना चौक के भी स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि ठंड के मौसम में पेट्रोल जो है दोस्तों वो थोड़ा सा मोटा हो जाता है, जिस वजह से वो कम कम पेट्रोल खुले होने की वजह से वो जो पेट्रोल जो मोटा होता है वो वहाँ से पास नहीं हो पाता है। लेकिन जैसे ही मौसम थोड़ा गर्म होता है, सूरज निकलता है, तो वो फिर से पेट्रोल पतला होके वो आराम से सर्कुलेट होने लगता है कार्बोरेटर के सहारे इंजन में, जिससे इंजन फिर अच्छे से चलने लगता है। और आपने ये भी नोटिस किया होगा कि थोड़ी देर इंजन गर्म होने के बाद बाइक फिर सही चलने लगती है। तो दोस्तों, उसका यही रीज़न है कि जब बाइक ठंडी रहती है या ठंडी के मौसम में, तो पेट्रोल थोड़ा मोटा हो जाता है, जैसे कहते हैं कि पानी जैसे जम जाता है, उसी तरह से पेट्रोल जमता तो नहीं है लेकिन थोड़ा सा मोटा हो जाता है, जिसकी वजह से वो कार्बोरेटर में सही से सर्कुलेट नहीं हो पाता है। क्योंकि आपका जो ऑयल मिक्सर स्क्रू होता है दोस्तों, यहाँ पे ये जो आपका स्क्रू आप देख रहे हैं दोस्तों, ये वाला ये स्क्रू जो आप देख रहे हैं, ये कम खुला हुआ होता है, जिससे कि आपकी बाइक की माइलेज अच्छी हो। इसीलिए वो मोटा पेट्रोल जो है वो इंजन में जा नहीं पाता है ठंड में जमने की वजह से। इसीलिए आपकी बाइक सुबह के टाइम चौक में स्टार्ट होती है और झटके लेती है। लेकिन फिर जब आप बाइक थोड़ी देर चला लेते हैं, बाइक गर्म हो जाती है या फिर दिन निकल आता है, सूरज निकल आता है, मौसम में थोड़ी गर्मी आ जाती है, तो बाइक सही चलने लगती है। इसका यही कारण है दोस्तों। तो आप इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी वरी ना हो कि आपकी बाइक में कोई प्रॉब्लम आ गई है, आपकी इंजन में कोई प्रॉब्लम आ गई है। दोस्तों, जिस बाइक का माइलेज अच्छा होता है उसी में चौक लगाने की ज़रूरत पड़ती है। जिस बाइक में पेट्रोल ज़्यादा खाती है, जिस बाइक में पेट्रोल मिक्सर स्क्रू जो है वो ज़्यादा खुला होता है, उसमें चौक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है दोस्तों। जैसे कि एफआई होती है, एफआई में क्या होता है कि उसमें टंकी में फ्यूल पंप लगा होता है, जो डायरेक्ट इंजेक्टर के थ्रू इंजन के हेड में पेट्रोल को स्प्रे करती है। तो उसमें ठंड हो या बरसात हो उसमें प्रॉब्लम नहीं आती, क्योंकि उसमें पेट्रोल का जो प्रेशर होता है वो इतना ज़्यादा होता है कि वो अगर पेट्रोल कम भी खुला हो फिर भी वो उस प्रेशर के सहारे इंजन में जाती है, जिससे कि इंजन सही से स्टार्ट होता है। तो आप इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी वरी ना हो कि आपकी बाइक में कोई प्रॉब्लम आ गई है, इंजन में कोई प्रॉब्लम आ गई है दोस्तों। और ये सिंपल तरीका है ये जानने का कि आपकी बाइक का माइलेज जो है वो सही है। इसीलिए आपके बाइक में चौक लगाने की ज़रूरत पड़ती है सुबह का टाइम स्टार्ट करने में, और इंजन आपका बाइक बिल्कुल सही है दोस्तों। तो यही एक छोटी सी जानकारी आपको देनी थी। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, और मैं आपसे यही अनुरोध करूँगा कि अपनी बाइक को आप किसी मैकेनिक से ना दिखवाएं, किसी के यहाँ जाके उसको फालतू खुलवाएं ना, इंजन में कार्बोरेटर में कुछ छेड़छाड़ ना करवाएं। सिर्फ स्टार्ट करें, किक से स्टार्ट करें। सबसे पहला स्टार्ट जो आपको करना है वो किक से करना है। किक से स्टार्ट करके हल्का सा आप थोड़ी देर चौक ले लें, और हर 2 मिनट के आसपास आप उसको रेस दे कर रखें। उसके बाद बाइक आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी, बिल्कुल सही चलने लगेगी। या फिर आप स्टार्ट करके उसको 1-2 किलोमीटर चला दें, तो जिससे बाइक का इंजन थोड़ा गर्म हो जाएगा और पेट्रोल का सर्कुलेशन जो है वो कार्बोरेटर के सहारे इंजन में अच्छे से होने लगेगा और बाइक आपकी अच्छी चलने लगेगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, और आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब करें। मेरे चैनल को आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, ताकि मैं आपके लिए फ्यूचर में ऐसे ही अच्छी जानकारी और आपके अच्छे वीडियो आपके लिए लाता रहूं। तो इसी के साथ विदा लेता हूं दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।